Hey folks, in this video I'm going to talk about a problem many people are facing in their iPhone SE particularly, and कुछ लोगों को हालांकि iPhone 11 और 10R में भी ये प्रॉब्लम फेस हुई है, पर मेरे पास iPhone SE है और मुझे शुरू में ये प्रॉब्लम फेस हुई थी। ये कई बार क्या होता है, हम जो कीबोर्ड पर टाइप करते हैं उसमें जो साउंड आता है, जैसे मैं करके एक बार बताता हूँ आपको। यहाँ टाइप करने से कुछ साउंड आता है टक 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 करके, तो ये साउंड थोड़ा सा लो साइड पे आता है, मतलब बहुत ही धीमा साउंड आता है, सुना ही नहीं देता है। तो कई लोगों को ये प्रॉब्लम्स आ रही थी। मैंने भी अपने कुछ फ्रेंड से पूछा, उनमें से भी कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही थी। अब आई डोंट नो मुझे ये प्रॉब्लम किस वजह से, मे बी दिस इज़ लाइक अ सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम, और मुझे नहीं पता, हो सकता है अपडेट्स में ठीक हो जाए। पर मैंने इसके लिए एक क्विक फिक्स अभी ढूंढा है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके पहले हालांकि आप एक चीज़ चेक कर लीजिए, आपने वो करा रखा होना ज़रूरी है पहले से। आप ये सेटिंग में साउंड एंड हैप्टिक्स में जाइए और ये कीबोर्ड क्लिक्स और लॉक साउंड ये आप ऑन रखिए, क्योंकि अगर ये ऑफ़ होगा फिर तो कुछ ही नहीं होगा। ये पहले ऑन होना ज़रूरी है। और दूसरी चीज़, स्लाइडर भी आपका ये चेक कर लीजिए कि ऑफ़ तो नहीं है, इसको भी ऑन होना ज़रूरी है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि क्या ट्रिक है जिसकी वजह से हम इसको थोड़ा सा साउंड को लाउड कर सकते हैं। सेटिंग में जाएंगे हम, और सेटिंग में आपको ढूंढना है म्यूज़िक। ठीक है, नाउ क्लिक ऑन म्यूज़िक, scroll down, now you can find the EQ option here and click on EQ. अब EQ by default ऑफ मिलेगा आपको। then what you have to do here is you have to select late night, select this then you are done। बस अब आपको कुछ नहीं करना है। अब आप जब वापस से टाइपिंग करेंगे तो आपको जो आपका साउंड है उसमें थोड़ा सा क्या सिग्निफिकेंटली लाउड साउंड देखने को मिलेगा। मतलब आपका जो टाइपिंग साउंड है वो लाउड डेफिनेटली हो जाएगा। तो खुद इस चीज़ को ट्राई करके देखिए, फिर मुझे कमेंट में बताइए कि आपको डिफरेंस फील होता है या नहीं होता है। मुझे तो हुआ, तो आई होप आपको भी होगा और आपकी प्रॉब्लम होपफुली सॉल्व हो जाएगी। हालांकि आगे आने वाले अपडेट्स में एप्पल की तरफ से भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए। अभी के लिए ये ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो बस दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। मैं यही बताना चाहता था। अगले किसी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।